सुना है करण के बारे में कोई खत आया है शहर से? हाँ, पूरन ने लिखा है उसकी सेहत दिन पर दिन गिरती जा रही है। ओह, हम तो आपके आंसू देखकर ये समझे थे शहर से कोई दूसरी खबर आई है। शमशेर, तुम इंसान नहीं जानवर हो। आपका बेटा जो ठहरा। पाको मत। करण की भलाई की ओट लेकर तुम्हारे मन में जो उल्टा सीधा आया तुम करते रहे। प्यार उसकी जिंदगी था और तुमने उसके प्यार को एक जल्दी चिता बना दिया। चीखो नहीं रानी माँ और अपने आंसू पोंछ दो। करण इतनी आसानी से नहीं मरेगा, ना शराब के लिए और ना प्यार के लिए। तुम क्या जानो प्यार किसे कहते हैं? यही सवाल हम तुमसे पूछते हैं माँ। तुम्हें क्या मालूम प्यार क्या होता है? हा? नमस्ते छोटे सरकार। बताइए। वो नहीं आएगी, हम जानते हैं। तुम्हारी दीदी में बड़ा घमंड है, बड़ा गरूर है, बड़ा अभिमान है। इसी अभिमान के तो हम कायल हैं, वरना लता, एक बार सिर्फ हमें कह दो, तुम कभी हमारी नहीं हुई, कभी हमें अपना नहीं समझा। छोटे सरकार, पूरन काका तुम नहीं समझते। हमारा कसूर सिर्फ इतना ही है ना कि हम उससे प्यार करते हैं। एक बार, सिर्फ एक बार वो हमसे कह दे कि वो हमसे प्यार नहीं करती तो हम पी भी लेंगे, जी भी लेंगे। मगर जिएंगे तो किसके लिए? किसके लिए? और क्या कहा उन्होंने? तुम नहीं समझते पूरन काका। वो एक बार, सिर्फ एक बार कह दे वो हमसे प्यार नहीं करती, फिर हम पी भी लेंगे, जी भी लेंगे। अच्छी बात है। उनके जीने के लिए यही शर्त है तो मुझे मंजूर है। माँ, भैया से कह दो मुझे वो रिश्ता मंजूर है। बेटी, ये आन के आन में तुझे क्या हो गया? कुछ नहीं माँ, तुम इस शादी के लिए हाँ कह दो, फौरन हाँ कह दो। इस ब्याह से कई लोगों का भला होगा माँ, कई लोगों का भला होगा। मैंने तो सोचा था मैं तुम दोनों को अपने साथ घर ले चलूंगी, मगर वो तो अब हो नहीं सकता। बेटा, तुम ही मेरे साथ घर चले चलो ना। जो होना था वो तो हो गया, जो बाकी है उसे भी हो जाने दो। छोटे सरकार, ब्याह के बाद मैं किसी और की हो जाऊंगी। मैं ही नहीं रहूंगी, फिर मुझे दिए हुए उन वादों की कैद क्यों? आपकी जिंदगी बहुत कीमती है, उसे एक मुर्दा वचन पे कुर्बान न कीजिए। लता,
मौसी सुनो, छोटी सरकार। लक्ष्मी, लता से कहो हम आए। जी। दीदी, मुहूर्त की सुधरी जा रही है, दुल्हन को जल्दी बुलाइए। शीला दुल्हन को नीचे बुला रहे हैं। लता कहाँ है? अभी वे लक्ष्मी साहब उधर गई। कुछ ही देर बाद तुम हमसे बहुत दूर हो जाओगी, हमेशा हमेशा के लिए। मुझे आशीर्वाद दीजिए। भगवान तुम्हारी दुनिया खुशियों से भर दे, तुम्हारी मांग में संदूर चांद और सितारों की तरह चमके। ये आंसू नहीं है पगली, एक बुझते हुए दिल की प्रार्थना है, एक जाते हुए मुसाफिर की आखिरी दुआ है। तुम क्यों परेशान होती हो? परेशानी की बात तो हमारे लिए है। इस बेशरम को हम अपने घर की बहू कैसे बनाएं? ये शादी नहीं हो सकती। उठो बेटा, उठो। हमें ये रिश्ता करके अपना मुंह काला नहीं करना। हट जाओ। आप क्या कह रहे हैं? आप ये क्या कह रहे हैं? मैं कह रहा हूँ श्रीमान कि हमारा बेटा आपकी बेटी के काबिल नहीं। आपकी बेटी का चाहने वाला बाहर खड़ा है। अपनी बेटी से कहिए कि उसे बेदी पर लाकर बिठाए और वरमाला उसी के गले में पहनाए। आप ये कैसे कैसे शब्द मुंह से निकाल रहे हैं? मैं तुम्हारी बेटी की करतूतें अपनी आंखों से देख कर आई हूँ। इधर बेदी पर पुरोहित बुला रहा था और बाहर वो अपने प्रेमी के साथ मुलाकातें कर रही थी। अरे इसके चाहने वाले तो बड़ी बड़ी गाड़ियों में आते हैं, बड़े बड़े महलों में रहते हैं। मैं कहता हूँ श्रीमान, औलाद को जन्म देने से ही आदमी बाप नहीं बन जाता है। औलाद के चाल चलन का भी ख्याल रखना चाहिए। कहीं ऐसा अजी तुम चुप भी रहो, ऐसे लोगों को मुंह नहीं लगाना चाहिए। चलो चलो पप्पी, चलो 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 उठो लता, इससे तो अच्छा होता कि तुम जहर खा के मर जाती। हमने हजार दुख सहे, तुम्हारे एक सुख भी देख लेते तो क्या बुरा होता। तुमने ठीक कहा भैया, लेकिन जिसने खुद सुख नहीं देखा वो दूसरों का सुखी क्या करेगी? मुझे अब मालूम हुआ, बुझे हुए दिए से दूसरा दिया जलाया नहीं जा सकता। बादल खेतों पर बरसे तो चारों तरफ हरियाली हो जाती है, मगर चट्टानों पर बरसे तो घास का एक तिनका पैदा नहीं होता। दोष सारा मेरा है। मैंने अपने आप को चट्टान बना लिया था। प्यार जैसे मोती के लिए नहीं, अहंकार जैसी मिट्टी के लिए, जिसे मैंने स्वाभिमान जैसा ऊंचा नाम दे रखा था। लेकिन ये बात मैं समझी तो कब समझी, जब इतनी देर हो चुकी है। किस काम के, किस चूड़िया किस लिए, किस लता का जोड़ा? ना ना लता ना, सुहाग की कोई भी चीज मत उतारना। ये आप क्या कह रही हैं?
तुम चाहती क्यों नहीं हो? हम उस मुकाम पर पहुंच चुके हैं जहां से आदमी को आगे अकेला जाना पड़ता है। तुम्हें अपने रास्ते पे अकेला जाना होगा, हमें अपने रास्ते पे। मैं भी आपके साथ चलूंगी। हमारा पीछा मत करो। तुमने जिंदगी को दूल्हा बनाया, हम मौत को दूल्हा बनाने जा रहे हैं। और अब हमें कोई नहीं रोक सकता, कोई नहीं रोक सकता। छोटी सरकार, तुम भी नहीं। छोटी सरकार, तुम भी नहीं। छोटी सरकार, छोटी सरकार, छोटी सरकार, छोटी सरकार, छोटी सरकार। ना जाओ और देखो हमारा तमाशा। अभी मालूम होगा, अभी तुम्हें मालूम होगा, जिस शान से हम जीते थे उसी शान से हम मर भी सकते हैं। मर भी सकते हैं। लता, जिन्हें शीशे जोड़ने नहीं आते उन्हें शीशे तोड़ने का कोई अधिकार नहीं है। हमने तुम्हारी जिंदगी में दखल नहीं दिया। तुम हमारी जिंदगी में दखल मत दो। चले जाओ, छोड़ दो हमें यहां अकेला। जाओ, चले जाओ अपने दूल्हा के पास। मैं अपने दुल्हा के पास ही तो आई हूँ, अपना घमंड छोड़कर, गरूर छोड़कर, अभिमान छोड़कर, स्वाभिमान छोड़कर। लता, तुम प्रेम नगर में सिर्फ जिंदगी दुल्हन हो सकती है करण, मौत नहीं। लता, तुम हमारी, मेरी दुल्हन, मेरी जिंदगी हो। जाने मन जाने जा, मैं कहा तुम कहा, मेरी नजर हैरान है, ये आपका एहसान है। मैंने बनाया तुमने सजाया, प्रेम नगर है ये अपना।